अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे उम्मीद करता हूँ कि ठीक होंगे। अच्छा दोस्तों, अगर सुजुकी मेहरान आपके पास है और वो दूसरे और तीसरे गियर में गाड़ी झटके मार रही है लो आरपीएम पे, यानी कि स्लो चलाने पे, तो उसमें क्या मसला होता है, आइए मैं आपको दिखाता हूँ उसमें क्या मसला होता है और क्या चीज़ चेक करनी चाहिए और क्या चीज़ चेंज करनी चाहिए। चलें आपको दिखाता हूँ मैं। तो वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे पेज को फॉलो करें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो ये गाड़ी तीसरे गियर में दूसरे गियर में लो आरपीएम पे झटके मार रही थी, तो इसको मैंने चेक किया, मसला क्या था। अगर आपकी गाड़ी भी ये मसला करो, सबसे पहले आपने उसके प्लग वायर चेक कर लेनी है। ठीक है, ये देखें, ये इसकी प्लग वायर लगी हुई है तीनों, इनको आपने चेक कर लेना है कहीं ख़राब तो नहीं है। ख़राब कहाँ से होती है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, इसकी जो यहाँ पर देखें, इसकी ये वाली कोयल लगी हुई है, तो उसकी जो दूसरी बोतल वाली कोयल होती है वो बाद गाड़ी में वो लगी होती है, बाद में ये CDI वाली कोयल लगी होती है। तो कोई मसला नहीं है, जो भी आप लगाना चाहे लगा सकते हैं। अगर वो वाली हो उसके साथ एक रजिस्टर लगी होगी, वो भी ख़राब हो तब भी गाड़ी झटके मारती है। और यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको और दिखाता हूँ। ठीक है, यहाँ पर आप देखें, इसके साथ यहाँ पर एक कंडेंसर लगा होता है करंट को कम ज़्यादा करने के लिए। ये देखें, ये अक्सर ये कंडेंसर यहाँ से ये इसका स्क्रू लूज़ हो जाता है, फिर भी गाड़ी झटके मारती है। ये ख़राब हो तब भी गाड़ी झटके मारती है। ठीक है, तो सबसे पहले मसला होता है इसका प्लग वायर अगर ठीक है तो इसके प्लग ख़राब हो सकते हैं। ठीक है, अभी इसमें जो मसला था वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि इसमें मसला क्या था। प्लग वायर आपने कहाँ से चेक करनी है। ठीक है, प्लग वायर आपने तीनों निकाल कर इस तरह से बाहर निकाल कर यहाँ से आपने चेक कर लेनी है। देखें, इसकी मैंने प्लग वायर निकाली, ये देखें, इसमें ये सारा जंग लगा हुआ है, ये यहाँ से ख़राब है जिस वजह से गाड़ी तीसरे और चौथे गियर में झटके मार रही थी। तो वीडियो आपके साथ इसलिए शेयर कर रहे हैं ताकि आपको भी इसका फ़ायदा हो। नेक्स्ट इंशाल्लाह हम वीडियो बनाएंगे इसके लिए कि पेज के लिए, जो हमारा पेज है कार ओल्ड टिप्स के नाम से, तो उस पर हम वीडियो डालेंगे कि सुजुकी मेहरान अगर रास्ते में बंद हो जाए तो उसको आप कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। और फ्यूल का सिस्टम भी आप चेक करें, फ्यूल की वजह से भी मार सकती है। फ्यूल के लिए आपको ऊपर से कार्बोरेटर खोलना पड़ेगा। चैनल पर वीडियो पड़ी हुई है, आपने वो देख कर कार्बोरेटर को खोल के सेट कर सकते हैं।